नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट कंडीशन खर्राटे। स्नोरिंग जो है, खर्राटे की जो कंडीशन है, बहुत कॉमनली जिनकी नोज़ ब्लॉक रहती है या उनकी जो नाक की हड्डी टेढ़ी होती है या जो बहुत अधिक थक जाते हैं, उनमें बहुत कॉमन मिलता है खर्राटे की प्रॉब्लम। तो खर्राटे की प्रॉब्लम को इसके कारण क्या होता है, जो फैमिली मेम्बर्स वो परेशान रहते हैं, क्योंकि जिसको खर्राटे आते हैं उसको तो कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन जो आजू बाजू सो रहा है उनको बहुत दिक्कत होती है। ठीक है, तो खर्राटे की समस्या से बहुत अधिक परेशान है, हर ट्रीटमेंट कर चुके लेकिन तब भी आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है। तो मैं आपको जो होम्योपैथी मदर टिंचर बताने वाला हूँ, वेरी इफेक्टिव रोल प्ले करता है, स्नोरिंग या खर्राटे को ठीक कर देगा। सिर्फ दवा कुछ दिन आपको लेना पड़ेगा। मदर टिंचर का नाम है लेमिना माइनर। लेमिना माइनर आप ले लीजिए। इस मदर टिंचर की 15 बूंद सुबह 15 बूंद शाम लगातार कुछ दिन तक लेते हैं आप, तो जो आपको खर्राटे की समस्या है वो हमेशा के लिए ठीक हो सकती है, या बोल सकते हैं धीरे धीरे कंट्रोल करके उसको वो ख़त्म कर देगी। मदर टिंचर लेमिना माइनर मदर टिंचर 15 बूंद सुबह 15 बूंद शाम, आधा कप पानी में कुछ टाइम तक आपको लेना पड़ेगा।